हेलो एंड वेलकम बैक टू वॉन्डरिंग सोम। आज का जो वीडियो है इट इज़ अबाउट प्रिपेयरिंग फॉर माई नेक्स्ट राइड। थोड़ा डिफिकल्ट वाला राइड है, डिटेल्स अभी नहीं शेयर कर रहा हूँ। मूविंग फॉरवर्ड आई विल शेयर द डिटेल्स अबाउट दिस एज वेल। But before we get down with the video, here is a very important message for all those people who have not yet subscribed to my channel Wandering Som. Down below is a subscribe button. Please click onto the subscribe button and also click onto the bell icon so that you are notified whenever I post my next video. Smriti calling के सारे episodes आपने देख ही लिया है. You have seen what kind of rides that we did, what kind of conditions that we were in. और वो सारा कुछ करने के बाद मैंने रियलाइज़ करा कि बिफोर आई डू माई नेक्स्ट राइड आई हैव टू चेंज द टायर्स एंड कीपिंग दैट इन माइंड मैं पहुंच गया दिव्य प्रकाश पाजी के पास एट DaMods। सोमनाथ सोम जी came to my workshop today to change the tires and he told me Divya bhai just change the tires because I need to go for a ride। इन टायरों को देखते हुए मैंने इनको एडवाइस करा है कि अभी आप चला सकते हैं आराम से 2-3 हज़ार किलोमीटर और बड़े प्यार से। अभी आप देख सकते हैं इसमें ट्रेड कायम है, राइडिंग स्टाइल से बहुत फर्क पड़ता है। अदरवाइज मैं भी एडवाइस करता, मैं जब लोगों से पूछते हैं कि रैल को कितना चल सकते हैं इंटरसेप्टर में, तो मेरा भी कहना ये रहता है कि मैक्सिमम 10,000 to 11,000 किलोमीटर डिपेंडिंग ऑन द राइडिंग स्टाइल, क्योंकि मेरे भी राइडिंग स्टाइल पे रैल को मैक्सिमम 10,000 किलोमीटर ही सर्वाइव कर पाते हैं। बट सोम भाई का राइडिंग स्टाइल अच्छा है, इंजन ब्रेकिंग में ज़्यादा विश्वास रखते हैं, तो उस चक्कर में मैंने इनको बोला है आराम से इसका टायर 2-2.5 किलोमीटर और चल सकता है, अभी चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है एंड ये क्लोज टू 10,500 किलोमीटर चला सकते हैं। In my last video, I had recommended that we need to use good quality engine oil because we all ride in extreme conditions and we really push our machine quite hard. तो मैंने recommend करा था Motul का 7100 engine oil along with Polytron का जो additive होता है। अब जब दिव्य पाजी ने टायर चेंज करने से मना कर दिया, मैंने सोचा यही मौका है कि मैं इसका इंजन ऑयल भी चेंज कर लूँ। और जब मैं इंजन ऑयल चेंज कर ही रहा हूँ, लगे हाथ जो है इसका चेन सेट, मेरे बाइक का चेन सेट को 25,000 किलोमीटर से ऊपर हो चुका है। आई मीन इट्स द ओरिजिनल चेन सेट जो लगा हुआ है। तो हमने सोचा अब जो राइड करने वाला हूँ इट्स गोइंग टू बी क्वाइट डिफ़िकल्ट एंड एग्रेसिव वन, तो यही मौका है, इसको भी चेंज कर लेते हैं। ये इसका रियर स्पॉकेट है और इसका रियर स्पॉकेट के ये ना ये चेन के साथ ये भी चौड़े हो जाते हैं। ये लोग कहते हैं भाई देखने में तो दांते सही हैं मगर ये चौड़े हो जाते हैं, ये थोड़े से घिस जाते हैं। ये अब नई चेन डालेंगे, नई चेन का तो साइज वही होगा ना। अब ये जो चौड़ा मतलब ये फिर चेन को ख़राब करेगा। कभी भी चेन गरारी के साथ हमेशा सेट डालना चाहिए, आगे का स्पॉकेट, पीछे का स्पॉकेट और चेन। सर जी आप लोग जब भी कभी गाड़ी में मोटरसाइकिल पे चलते हो या ऑफ रोडिंग में जाते हो, पानी भरा होता है, अब वो चैन में भी वो पानी मतलब घूमता रहता है, चलता रहता है। जब भी आप नेक्स्ट डे चलो, थोड़ा चैन में कपड़ा मार लो, पहिए को उल्टा घुमा के, और कपड़ा मार के उसमें चैन में ल्यूब डाल दो। ये देखो ये जो आते हैं ना, ये पहने हो गए क्योंकि चैन के साथ चल के ये भी कट गई। क्या है ना, चैन और इसकी जो मैचिंग होती है मैच नहीं हो पाती, जो क्योंकि चैन तो कटी जो पहले चली हुई पुरानी गरारी में दाते में, तो वो क्या होता है ये चैन भी जो रिंग होते हैं वो कट जाते हैं। इस वजह से पुरानी गरारी डालते हैं, अगर हम खाली आगे की गरारी स्पॉकेट डालते हैं तो सेट नहीं हो पाती है, तो इसलिए आपको सेट डालना ही ज़रूरी है कभी भी डालें। ये जो है देखिए, ये जो देख रहे हैं ये दाते हैं, ये पहने हो गए हैं, और ये देखिए ये बिल्कुल नई है क्योंकि ये इसके साथ मैच नहीं हो पाई। जो नई आपने डाली ना गरारी, उसके साथ ये मैच नहीं हो पाई है, और ये नई कुछ इस तरीके के देखें, दोनों में डिफरेंस देख लीजिए कितना है। मेरे टेम्पल ट्रेल टूर के दौरान कई बार मेरा चेन लूज़ हो गया था। इनफैक्ट वापस आने के बाद भी चेन लूज़ हो गया था। उस टाइम पे वर्कशॉप वालों ने मुझे बोला था कि इसका चेन और इसके जो स्प्रॉकेट्स हैं उनका काइंड ऑफ दे वर एट द एंड ऑफ लाइफ और मुझे चेंज करना चाहिए। उस टाइम पे मैंने एक बेवकूफ़ी करी, एक गलती करी, मैंने खाली फ्रंट स्प्रॉकेट चेंज करा, whereas I should have actually changed the entire set। entire set का मतलब हुआ फ्रंट स्प्रॉकेट, रियर स्प्रॉकेट एंड द चेन। तो ये गलती करी एंड आई होप आप लोग ये गलती ना करें। आप जब भी इस चीज़ को चेंज करें आप तीनों को एक साथ ही चेंज करें, अदरवाइज आप एक यूनिट को लगाते हैं, बाकी 2 यूनिट्स उस नए वाले यूनिट को ख़राब कर देंगे। सो ऑल 3 नीड्स टू बी चेंज्ड एट द सेम टाइम।
इसमें बिल्कुल भी लॉक, एक भी लॉक ना लॉक नहीं है इसमें, इसलिए इसको चैन निकालने के लिए जूड़ा खोलना पड़ता है। अब इसी बहाने खुला हुआ तो इसका घुस भी चेक कर लेंगे कि ग्रीस वगैरह सही है या नहीं है, कहीं जाम तो नहीं है। इसी घुस में देखिए जूड़े का जो घुस होता है इसमें बैरिंग होते हैं, देखिए ये देख पा रहे हैं बैरिंग सिस्टम है इसमें, और इसी बहाने ये धो के क्लीन होके ले जाएगा। इसीलिए इंटरसेप्टर का कभी भी इंटरसेप्टर हो चाहे GD हो, उसका चैन से डलेगा तो झूला खोलना ही पड़ेगा आपको। तो ये जो हुक है ना, ये जाके यहाँ पर जाके फंस गया पूरा। आपको ध्यान होगा चंद्रताल से वापस आते वक्त एक बंजी कॉर्ड टूट के मेरे रियर स्प्रॉकेट में फंस गया था और उसके जो रबर के रेशे थे वो सारे वहाँ पर लिपट गए थे। तो मैंने अशोक जी से रिक्वेस्ट करा कि थोड़ा खोल के अच्छे तरीके से साफ़ कर दें। भैंस की आँख। टूर के दौरान मनाली में RE सर्विस सेंटर में जाकर भी मैंने बोला था कि इसको खोल के अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया जाए, मगर वहाँ के सर्विस इंजीनियर ने बोला कि इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो आपके रेशे से सारे रेशे निकल गए बाहर? इसमें निकला ही नहीं सर, मेरे को तो कुछ नहीं दिखा इसमें। इसके अंदर, क्योंकि ये यहाँ पर फंसा हुआ था ना ये। इसको खोलो ना। ग्रीस है इसमें तो खाली बस। तो मतलब क्या वो निकल गया क्या? फिर वो निकल गए होने तो, अगर होते तो इसमें होने थे तब तो दिख जाने। बात आपकी बिल्कुल सही है। कल तो इतने सारे रेशे थे, हम खींच खींच के निकाल रहे थे। मैं जब भी DaMods जाता हूँ, वहाँ पर कुछ काम कराता हूँ, कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलता है। इस बार मुझे पता चला कि हमारे बाइक का अगर चेन रिप्लेस करना हो या चेन निकालना पड़े तो उसका पूरा का पूरा स्विंग आर्म को बाहर निकालना पड़ता है। आई एक्चुअली डिडंट नो, विच ऑल्सो मीन्स कि खुदा ना खास्ता अगर चेन टूट गया तो मतलब हम लोग उसको सड़क पर खड़े होकर रिपेयर तो नहीं कर सकते। जैसे पहले बाइक्स में होता था कि उसका एक आपने लॉक लगा दिया एंड यू आर ऑल डन। That thing won't happen in this particular case. ये तो बहुत लंबा चौड़ा वाला अफेयर है। Therefore it becomes that much more important कि आपका चेन सेट जो है हर वक्त एक बहुत ही अच्छे कंडीशन में रहे। लाइफ में सरप्राइजेस की कभी कमी नहीं होती एंड इट हैपन्स व्हेन यू एक्सपेक्ट इट द लीस्ट। करना था सिंपल एक ऑयल चेंज, बट जैसे ही उन्होंने ऑयल खोला, ऑयल में स्मेल है सर, क्लच खोल के चेक करेगा, ठीक है? क्योंकि अगर इस केस में आपके लिए नया ऑयल डाल दिया और एक क्लच प्लेट वीक है तो समझ जाइए एकदम खत्म, आपका पिकअप वगैरह सब खत्म हो जाएगा। नहीं तो अभी आपने स्मेल करके क्या नोटिस किया? किसके? बर्न स्मेल, वो क्लच की वजह से है ना, बर्न स्मेल आती है जब क्लच वीक हो जाता है ना, उसी वजह से बर्न स्मेल आती है। ये लो, ये सारे लाल क्यों रखे? ये खतर जल गई ना, ये जल के लाल हो गई ये वाली, और ये जल के ये काली हो गई। जो आप रीज़न पूछ रहे थे ना बर्न स्मेल का, हाँ, इसी ये इसी वजह से जो इसका कट के जो मटेरियल होता है ना वो सारा इसमें मिल रहा है ऑयल में, ये और इसमें डिफरेंस देखो। बट देन लुक एट द ब्राइटर साइड, अच्छा ही हुआ कि इसका क्लच भी पूरा चेंज हो गया, क्योंकि अभी जो मैं एक बहुत बड़ा वाला राइड करने वाला, मैं डिटेल्स नहीं शेयर कर रहा, अभी एकदम से मुंह से निकलने वाला था डिटेल्स मेरा। तो अभी जो मेरा राइड करने वाला हूँ उसके अंदर ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द बाइक नीड्स टू परफॉर्म एट इट्स ऑप्टिमल लेवल। तो अच्छा ही हुआ चेंज हो गया। थैंक यू देवे पाजी, थैंक यू पंकज, थैंक यू अशोक जी कि आप लोगों ने इस चीज़ को पकड़ा और चेंज कर दिया। सो अभी जो मेरा बाइक है बिल्कुल मतलब एटलीस्ट एज फार एज द इंजन इज़ कंसर्न इज़ बिल्कुल टनाटन वाले कंडीशन में आ गया है। In my last video, I had also mentioned about the front suspension. और मैंने शेयर किया था कि मैंने सस्पेंशन पे क्या किया था बिफोर आई वेंट टू स्पेति, बट दैट वाज नॉट द बेस्ट ऑफ द थिंग्स एंड आई हैड मेंशन्ड अबाउट द प्रीलोडर्स. So I was at DaMods, I was at the workshop with the best of the mechanics, and I couldn't have let gone the opportunity to put my preloaders onto my Jazba.
with the new engine oil, with the new chain set, नया clutch, preloaders on my front suspension, सारा कुछ करने के बाद मैं तकरीबन 150-200 किलोमीटर चला चुका हूँ and the overall performance has been really amazing. बहुत मज़ा आया मेरे को चला के और मुझे पता चला कि what is it that I was missing. टायर्स चेंज नहीं किया, कोई बात नहीं. सो आफ्टर आई कंप्लीट माई नेक्स्ट राइड, उसके बाद एज दिव्य पाजी सेड, उसके बाद जाके टायर्स चेंज करता हूँ. अभी भी 2,500-3 हज़ार उस पर चल सकता है. उन्होंने 2.5 बोला है तो मतलब मैं 3,000 तक तो खींच ही सकता हूँ. आई थिंक माई बाइक इज़ रेडी. So now I'm just waiting for 5th of November when I go for my next ride, the upcoming ride. और उसके details as we move closer to the date, I will definitely share it with you and I'm sure आप लोगों को भी काफ़ी exciting लगेगा. तो फिर आज का वीडियो हमारा यहीं तक. आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको ठीक लगा, नहीं लगा, इज़ देयर समथिंग दैट यू वुड लाइक टू शेयर? नीचे जो कमेंट सेक्शन है, डू राइट इन द कमेंट सेक्शन एंड शेयर योर फीडबैक. अगर कोई और चीज़, कोई सुझाव देना चाहते हैं, प्लीज़ डू मेंशन इट ओवर देयर. आई वुड लव टू हेयर फ्रॉम यू. और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब. नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दिया हुआ है and right next to it is a bell button. Click onto the bell button ताकि जब भी मेरा next video upload हो, you get notified. So till we meet again with yet another episode on Wandering Som, you take care, ride safely, bye.